Good morning students. How are you? Fine. Okay. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? इंग्लिश। और इंग्लिश में हमने कल क्या पढ़ा था? साउंड्स ऑफ ई, लेसन नंबर 12। आज हम ब्लैक बोर्ड पे आपको क्या बताएंगे? साउंड्स ऑफ ई के मीनिंग्स, जो स्पेलिंग्स हम करवाएंगे साउंड्स ऑफ ई में जिसका यूज होता है। ये देखो बेटा, इधर DEN डेन, HEN हैन, MEN मैन, PEN पेन और TEN टेन। ये क्या है? साउंड्स ऑफ ई। इन जो स्पेलिंग्स यहाँ पे दी हुई है 5 स्पेलिंग्स, इनके अंदर किसका यूज हुआ है? ई का। ये देखो बेटा, यहाँ पे सभी के बीच में ई का यूज हुआ है ना, तो ये क्या है? साउंड्स ऑफ ई। तो देखो बेटा, DEN डेन, डेन मीन्स क्या होती है? गुफा। ये किसकी पिक है यहाँ पे? गुफा। नेक्स्ट है HEN हैन, हैन मीन्स क्या होती है? मुर्गी। क्या होती है बेटा? हैन मीन्स मुर्गी। MEN मैन, मैन मीन्स क्या होता है? आदमी। नेक्स्ट है PEN पेन, पेन मीन्स क्या होती है? कलम, जिसे हम लोग लिखते हैं। नेक्स्ट है TEN टेन, टेन मीन्स कितने होते हैं? 10, जो कि हम काउंटिंग में पढ़ते हैं 1 से 10 तक। ओके बेटा, अब देखो आप लोगों को क्या करना है अपनी इंग्लिश की नोटबुक में, ये सेम अपने पेरेंट्स को बोलना है कि हमें ये राइट करके देना है, और आपको यहाँ पे 2 बार राइट करना है। ओके, क्या करना है आपको? 2 बार अपनी नोटबुक में इसे राइट करना है और लर्न भी करना है। ओके बेटा, आया समझ में? साउंड्स ऑफ ई क्या होता है? क्या होता है बेटा? साउंड्स ऑफ ई कौन कौन स्पेलिंग है? डेन, हैन, मैन, पेन और टेन। ये हमें अपनी इंग्लिश की नोटबुक में इसे राइट करना है।